تم نو વિદ્યાર્થી મિત્રો જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો તો આપણે હવે શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર 1 સાહી વિકલ્પ કે સામે ચોરસ બોક્સ મે ખરા કા નિશાન કીજીએ જમના ગુણ 5 નંબર 1 મે ગાંધી સ્મૃતિ કાન સ્થાન હો ગાંધીราม નંબર 2 પત્ર લખને વાલે કા પતા કિસ કિસ ઓર લખા જાતા હે બાઈ ઓર નંબર 3 પત્ર લેખન કે લિયે કોનસી બાત સાહી નહીં હે पत्र अधिक लंबा होना चाहिए नंबर 4 कंडला क्या है बंदरगाह नंबर 5 मैं गुरु नानक के चरण से पावन हुई भूमि हो हु। लखपत विद्यार्थी मित्रों ધોરણ 8 ની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક તારીખ 21/12/24 ના રોજ જે હિન્દી વિષયની પ્રશ્ન બેંક માં સોલ્યુશન એ પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસિસ પર થી મળી જશે અને આપણા WhatsApp નંબર પર થી પણ મળી જશે પ્રશ્ન નંબર 2 एक वाक्य में प्रश्नों के उत्तर लिखिए जमुना गुण पांच नंबर एक डायरी कितने कितने दिनों की लिखी जाती है डायरी प्रतिदिन साप्ताहिक पाक्षिक अथवा मासिक आदि दिनों की लिखी जाती है नंबर बे भद्रेश्वर के जैन <coughs> यात्राधाम की विशेषता बताइए भद्रेश्वर जैनों का अति प्राचीन यात्रा धाम होने के कारण प्रसिद्ध है यहाँ जैनों का 2500 वर्ष पुराना संगमरमर से बना जीनालय है नंबर त्राम डायरी और आत्मकथा में क्या अंतर है डायरी हर रोज लिखी जाती है आत्मकथा जीवन में एक बार लिखी जाती है डायरी में रोज की छोटी बातें लिखी जाती है आत्मकथा में जीवन के बड़े प्रसंगों को दर्शाया जाता है नंबर कुछ नहीं देखा ऐसा क्यों कहा गया है कच्छ गुजरात का गौरव है और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनीय एवं आकर्षण का केंद्र है इसीलिए कहा जाता है कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा नंबर पाँच डायरी के लिए हिंदी में किन किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है डायरी के लिए हिंदी में दैनदिनी दैनिक आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है प्रश्न नंबर त्राम निम्नलिखित तो विषय पर डायरी लिखिए जिनना गुण तरह नंबर एक अपने किसी एक दिन के अनुभव का विवरण अं तमने आपेली डायरी लखी जो है ते जु सको प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित वाक्य में से विशेषण ढूंढकर प्रकार लिखिए नंबर नंबर मोहन बड़ा दयालु दयालु है गुणवाचक आज बुरा हुआ है कल अच्छा ही होगा आज अने कल समयवाचक प्रश्न नंबर पांच नीचे दिए गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए जमुना गुण त्राम नंबर एक डाकपाल तो डाकपाल घर में काम करता है नंबर बे वित्त विभाग वित्त विभाग ने बहुत ही अच्छा बजट जारी किया नंबर त्रन समाहर्ता मैं बड़ा होकर समाहर्ता बनूगा प्रश्न नंबर छ निम्नलिखित तो परिच्छेद का हिंदी में अनुवाद कीजिए जमना गुण त्रन एक गुजराती में परिच्छेद आप तेने हिंदी में जो ये तो हिरण नदी की पश्चिम की तरफ सूरज दादा विदा ले रहे थे हे संध्या समय पक्षियों की टोली अपने घोंसलों की ओर उड़ रही है भैंसों का झुंड और गायों का समूह अपने मालिक के घर की तरफ लौट रहा है उस समय रिमझिम रिमझिम वर्षा शुरू हुई लोग असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे थे केवल मनुष्य ही नहीं पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे प्रश्न नंबर 7 बीमारी के कारण अवकाश के लिए કક્ષા શિક્ષકકો પત્ર લખીએ જેમના ગુણ ચાર તો એ તમને જે પત્ર આપેલા છે જે તમે પત્ર જોઈ શકો છો આ રીતના તમારે પણ તમારા નોટબુકમાં પત્ર લખવાનો રહેશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે